नमस्कार ब्रेकिंग न्यूज ओडिया को स्वागत करुछि मृजालिन। प्रवासी ट्रेन ने जन्म नेला पुत्र संतान। बलांगीर को गत 14 तारिख रु नियमित स्वतंत्र प्रवासी ट्रेन आगमन जारी रही। समान भाव में आज तेलंगाना बलांगीर अभिमुखे गतकाली संध्यारे पहुंची एक ट्रेन। किंतु सबुठु बड़ कथा है उक्त ट्रेन रे हैदराबाद रु बलांगीर जिला तुर्केला ब्लॉक अंतर्गत पखनमुंडा ग्रामर एक दंपति आसुथिबा बेले महिला जनक टिटलागढ़ और बलांगीर रेल स्टेशन मध्य ट्रेन ने ही एक पुत्र संतान जन्म देथिबा नजर को आसीछि। उक्त परिवार बलांगीर रेल स्टेशन में ओह्लाइबा सहित प्रशासन उद्धार करी आंबुलांस जोगे बलांगीर स्थित भीमभोई कॉलेज और हॉस्पिटल स्त्री और प्रसूति विभाग में मां और नवजात शिशु पुत्र को प्राथमिक चिकित्सा भर्ती करा जाइथिबा जणा पड़िछि एवं दुहींको स्वास्थ्य अवस्था भल थिबा मध्य खबर मिलिछि। तेबे उक्त घटना रे जिला मुख्य स्वास्थ्य अधिकारी प्रतिक्रिया मिली पारि नाही। बलांगीर दुर्योधन वर्गीଙ୍କ रिपोर्ट ब्रेकिंग न्यूज ओडिया। केनगा कखन बड़ा कहीं गईथिल तुम हैदराबाद केंदा गिरा काना ट्रेन में काना कोठे लगी